Hello everyone and welcome back. In this video, we'll see how to apply a background color to a cell and also we'll be changing a font color of a text. Let us see that practically. Now, I'll just go to this data formatting sheet. Same data hai jo hum logon ne pichle video mein use kiya tha for bold, italic, underline. Now, is pure cell mein if you see, ye jo heading hai, ye bold, italic, underline kiya hua hai. Lekin agar mujhe aur isko cosmetic feature dena hai, jaise isko color karna hai, so what I can do is, I can select that particular cell, jo ki date cell hai. And you see, in the font group, is pure section ko kehte hain group. Aur is home, insert, draw, page layout, isko kehte hain tabs. Pehle isko menu bar kaha jata tha, ab isko tabs kehte hain, home tab, insert tab. So is font group ke andar, ye dekhiye ek bucket symbol hai, aur ek A text hai. Jo bucket symbol hai, if you click on this small drop down, kaafi sare different color shades milenge. Almost 50 plus different color shades. So what I'll do is, I'll keep it very basic, simple one. I'll just select the blue color here. And you see, the blue color shade has been given. Jaise hi main blue color background select karta hun, wo text dikhai nahi dega. Because contrast color nahi hai. To black color hai text ka, aur background color hai blue color. To agar aapko text bhi change karna hai, to you can just click on this small drop down. That is the A, which is a font color. And I can select some contrast color, alag color ya opposite color hona chahiye. So I can select the option A from here. Dekhi, ab ye thoda highlight hoke dikh raha hai. Vaise hi, agar aapko kaafi sare cells change karne, jaise ye 4-5 cells agar aapko highlight karna hai, same way, you can just select this blue color and then you select this A option here. Theek hai? To ye bahut simple tarike se ho chuka hai. Now, janbujh ke maine isko nahi highlight kiya because main aapko ek shortcut dikhane wala hun. Kaise? I can just click on this cell. Iska koi direct shortcut nahi hai, jaise bold, italic, underline ka hota hai. लेकिन अगर आपको यहां तक पहुंचना है तो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा कीज प्रेस करना पड़ेगा. सबसे पहले व्हेन यू प्रेस ऑल्ट की फ्रॉम कीबोर्ड, जैसे ही ऑल्ट की प्रेस करते हो एएलटी, यहां पे देखिए सारे टैब्स के ऊपर एक छोटा सा अल्फाबेट जैसे दिखेगा, वो शॉर्टकट है उसका. जैसे अगर आपको होम पे जाना है तो यू हैव टू प्रेस एच फ्रॉम ए कीबोर्ड, एच की आपको प्रेस करना है. अगर फॉर्मूला टैब में जाना है तो यू हैव टू प्रेस एम की फ्रॉम ए कीबोर्ड. अभी तो मुझे होम में जाना है, सो आई विल प्रेस एच एंड लीव द कर्सर. H प्रेस करने के बाद अगर आपको इस बकेट सिंबल पे जाना है तो अगेन यू हैव टू प्रेस H, सो आई विल प्रेस H फ्रॉम माय कीबोर्ड. उसके बाद यहां तक कोई शॉर्टकट नहीं है, A B C ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है. तो उसके बाद आपको अपना एरो कीज यूज करना है, अप एरो की, डाउन एरो की. ये देखिए सो आई विल जस्ट पर्पसली गो टू दिस रेड कलर, जानबूझ के ब्लू नहीं चूज कर रहा हूं, रेड कर रहा हूं, एंड आई कैन प्रेस एंटर. तो जैसे आप एंटर प्रेस करते हो तो ये आपका हाईलाइट हो चुका है. ये शॉर्टकट है. ये कब यूज करना है, जब आपको बहुत कीबोर्ड यूज करने की आदत है, माउस नहीं है आपके पास कंपनी में, तो यू कैन यूज दिस ऑप्शन. चलिए अब इसके लिए फॉन्ट कलर चेंज करके देखते हैं. ऑल्ट, ऑल्ट के बाद ये सारे टैब्स, एच प्रेस करेंगे तो हमको होम टैब या होम मेन्यू बार में जा सकते हैं. अगर मुझे इसका फॉन्ट कलर चेंज करना है तो मैं याद नहीं रखता ऑब्वियसली, इतने सारे शॉर्टकट से, तो आई कैन जस्ट प्रेस एफ सी. अब दो की होंगे तो कैसे यूज करें, आपको थोड़ा फास्ट में एफ सी टाइप करना पड़ेगा, एक साथ नहीं अलग अलग ऑब्वियसली एफ सी. और देखिए एफ सी प्रेस करने के बाद ये सारे आपके फॉन्ट कलर्स हैं. तो ऑब्वियसली रेड के लिए अपोजिट फॉन्ट कलर हो सकता है, लेट्स से येलो कलर इन दिस प्लेस. सो आई विल जस्ट यूज माय एरो कीज, अप एंड डाउन एरो की, और इसको चूज करके आई कैन प्रेस एंटर, एंटर की फ्रॉम ए कीबोर्ड. और देखिए फॉन्ट कलर चेंज हो चुका है. तो इट्स वेरी सिंपल अगर आपको ये सारी चीजें करना है. तो सेम वे इस टाइटल को भी आई जस्ट गिव सम कलर, लेट्स से फ्रॉम दिस बकेट सिंबल आई कैन सिलेक्ट ब्लैक कलर एंड आई कैन सिलेक्ट फॉर द फॉन्ट कलर एज व्हाइट. ठीक है, तो ये पूरा का पूरा सेल अभी थोड़ा अच्छा दिख रहा है. धीरे धीरे इस पे बहुत सारी फॉर्मेटिंग अप्लाई होने वाली इस डेटा के ऊपर. तो राइट नाउ वी हैव सीन दिस बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन पिछले वीडियो में एंड हाउ टू गिव द बैकग्राउंड कलर एंड फॉन्ट कलर. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड अबाउट दिस फॉर्मेटिंग टॉपिक. दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो.